ये है 2019 के rs200 BS4 मॉडल। ये हमारे अभी बिहार पूर्णिया में ये अभी 1,75,000 इसकी प्राइस लिस्ट है। इसकी माइलेज 35 के एमपीएल है, 35 के एमपीएल, डिस्प्लेसमेंट 199.5 सीसी की है। इंजन टाइप है हमारा सिंगल सिलेंडर 4 वेल ट्रिपल स्पायर DTSI इंजन, लिक्विड कूल्ड। मैक्स पावर ये 24.5 PS एट 9,750 RPM देती है और मैक्स टॉर्क इसका 18.6 Nm एट 8,000 RPM है। फ्रंट और रेयर इसमें डिस्क आती है ABS के साथ, ये आप देख सकते हैं। ये ABS है, सिंगल चैनल ABS। अब इसमें 2020 में डुअल चैनल ABS आने लगी है। इसमें पर ABS रिंग दिया हुआ है, आप देख सकते हैं। ये कर रहे हैं। ये इसके फ्यूल कैपेसिटी 30 लीटर्स है और परफॉर्मेंस में आप जाएं तो ये अब तक में 200 सीसी में सबसे हाई परफॉर्मेंस बाइक है, जो आपको बजट में और अच्छी टॉप स्पीड देने वाले बाइक है। इसका व्हील साइज फ्रंट आता है 431.8 mm की और रेयर आती है इसकी रेयर आती है 431.8 mm की। व्हील टाइप्स इसके एलॉय है, आप देख सकते हैं। और फ्रंट ब्रेक और इसके रेयर ब्रेक भी डिस्क आती है। और फ्रंट ब्रेक की डायमीटर है यहाँ पे हमारे 300 mm की, ये देखिए, देख सकते हैं। और रेयर ब्रेक की डायमीटर है हमारी 230 mm की, ये देखिए। इसमें तो अभी फ़िलहाल ABS रिंग दिया हुआ है, पर काम तो सिर्फ एक ही करती है, सिंगल चैनल है। अगर अपडेट में हम जाके चेक कराते हैं, कहीं अगर बन जाए तो कोई दिक्कत ही नहीं है। इसमें हमारे व्हील साइज तो ऐसे ही, व्हील टाइप तो अलॉय आते हैं, टायर टाइप तो ट्यूबलेस है, कंसोल डिजिटल है, बैटरी टाइप DCMF है जो हमारे नॉर्मल बाइक में लगती है। सीट टाइप इसकी स्प्लिट है, देख सकते हैं। पिलन राइडर के लिए बहुत अनकंफर्टेबल हो सकती है, ये देख सक रहे हैं। और स्पीडोमीटर, टेकोमीटर, ओडोमीटर सब, टेकोमीटर एनालॉग है, स्पीडोमीटर डिजिटल है। ब्रेक डुअल डिस्क आती है, पास स्विच दी हुई है, कूलिंग सिस्टम है, लिक्विड कूल्ड, ABS डुअल चैनल है। पर मैंने तो डुअल चैनल आ रही है, अभी से आ रही है, अभी तो मैंने सिर्फ सिंगल चैनल ABS ली थी। चेचिस भी हमारा पेरीमीटर फ्रेम में आती है, बॉडी टाइप भी हमारी स्पोर्ट्स बाइक में आती है। फ्रंट सस्पेंशन टेलीस्कोपिक विथ एंटी फ्रिक्शन बस है, आप देख सकते हैं। ये KTM UTM की तरह तो नहीं है, फिर भी ठीक ही है हमारे इंडियन के मुकाबले। अब वो प्राइस पे भी डिपेंड करती है। एक बजट में अच्छी बाइक आपको ये प्रोवाइड कर रहा है। रेयर सस्पेंशन हमारा नाइट्रोक्स मोनोशॉक सस्पेंशन आता है, आपको दिखा देते हैं, ये देख लीजिए, दिख रही होगी। हाँ, पर ये अभी तक में ये कम प्राइस लिस्ट में ये बहुत अच्छी बाइक है। ये सब चीज़ आपको LED प्रोवाइड करती है, जैसे हेडलाइट हमारी LED है, आप देख सकते हैं। ये क्या देखते हैं, कीड़ा मर गया है, कोई बात नहीं, मरते रहती है ऐसे ये सब। हेडलाइट हमारा LED है, टेल लाइट भी हमारा LED है, आपको दिखा देते हैं। टेल लाइट भी LED है, आप देख रहे हैं। इंडिकेटर्स भी हमारी LED है, ये दिख रहा ही होगा आपको। और बैटरी टाइप तो आपको पता ही होगा, जो नॉर्मल बाइक्स में आती है DCMF की। ये थोड़ी नॉर्मल बाइक्स के मुकाबले इसके परफॉर्मेंस बहुत हाई होती है। बैटरी कैपेसिटी वैसे 12 वोल्ट है। और हमें सेफ्टी में ABS मिल जाती है, स्पीडोमीटर भी डिजिटल मिल जाती है, कंसोल भी डिजिटल है, पास स्विच, सीट सेटअप, पैसेंजर फुट रेस्ट, इंजन किल स्विच, देख सकते हैं आप लोग।
आपको ऐसे स्टैंडर्ड वारंटी तो आपको 2 साल की देती है, और स्टैंडर्ड वारंटी किलोमीटर्स में आपको 24,000 की देती है मात्र। ये अभी तक में 200 सीसी की बहुत अच्छी बाइक है, आप तो देख ही रहे होंगे। और ये हमारे यूजर्स जो बहुत लो rs200 को चलाने वाले हैं उन्हें भी पता ही होगा कि ये कितनी अच्छी होती है। हाँ, पर ये 200 सीसी में बहुत ज़्यादा ही पावरफुल बाइक ये आपको प्रोवाइड कर रही है बजाज ने। बजाज अब वैसे भी बहुत प्रोग्रेसिव हो गया है, ये अभी तक में बहुत अच्छी बाइक बनाना शुरू कर दी है। जैसे कि पहले के बजाज की बाइक हमेशा झड़ जाती थी, अब की बाइक नहीं झड़ती है। चलिए इसी के साथ मैं आपको एक एग्जॉस्ट साउंड भी सुना देता हूँ। चलिए 5 4 3 2 1 गो। ये देख रहे होंगे, ये तो पूरा लगती है जैसे कि हाई स्पोर्ट्स बाइक की ये इसकी साउंड है। ऐसी एग्जॉस्ट साउंड तो अभी किसी में मुझे नहीं दिया, ना R15 में, ना MT15 में। पर 200 सीसी के मुकाबले में बोल रहा हूँ। अब निंजा उंजा पे नहीं जाऊँगा क्योंकि ये बजट बाइक है, आप देख ही सकते हैं। मैं इस बाइक से बहुत खुश हूँ, ये आपको बहुत कंफर्टेबल है। इसकी हैंडल भी कुछ ज़्यादा ही उतनी नीचे नहीं बनाई गई है, ये थोड़ी ऊपर में, मतलब ये स्पोर्ट्स टूरर के नाम से भी जाना जाता है। स्पोर्ट्स टूरर मतलब कि आपकी हाथ भी दर्द नहीं होगी, आप आराम से कहीं भी लंबा दूरी पे आ जा सकते हैं। ये देख ही रहे होंगे आप बाइक को। ये देखिए हैंडल जैसे R15 के बहुत नीचे है, वैसे इसकी नहीं दी हुई, KTM OTM के बहुत नीचे। इसमें आपको एक रेडिएटर भी दिया जाता है जो आपको इंजन कूलिंग के मुकाबले आपको बहुत काम की चीज़ है। ये इसकी साइलेंसर आप देख सकते हैं, ये रबड़ पे लगी हुई रहती है, ये हल्का सा हिलती है, थोड़ा थोड़ा हल्का हल्का। और ये हमारा डिश देख सकते हैं, राइडर तैयार हो गया राइडिंग के लिए। और इसे टॉप स्पीड नापने के लिए जा रहे हैं, देखिए। चलिए अब स्टार्ट करते हैं।